اقرأ الفاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور نور الهدى مصباح الظلم جميع الشمم شفيع الأقم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبرائيل قادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وكعبة قوسين مطلوبه والمطلوب تعوده والمقصود جوده سيد المرسلين أنيس الغربين الملقب بطه والياسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين المكي المدني الخرشي الهاشمي مولانا بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من مات ولم يعرف إمام زمانه فقد مات ميتة جاهلية صلوات پڑھے پر محمد وآل محمد زان محترم میرے نوٹس میں ہے کہ ماشاءاللہ مسلسل کل رات سے عزاداری میں مصروف ہے لہذا اختصار کے ساتھ بیان رہے گا زیادہ لمبا نہیں رہے گا انشاءاللہ ایک بلند ترین صلوات پڑھے اور محمد و آل ارشاد ہو رہا ہے کہ جو مر گیا اور اپنے زمانے کے امام کو نہیں پہچانا گویا وہ جہالت کی موت مرا حضان محترم امام زمانہ سے رابطہ ضروری ہے ہم کتنی مرتبہ امام کو یاد کرتے ہیں مشکل سے ایک آدھ مرتبہ لیکن دل سے امام کو پکارنا اور چیز ہے امام چاہتے ہیں کہ ہم ان کو دل سے پکاریں جس طرح ہم امام کے منتظر ہیں ہم سے کئی زیادہ امام ہمارے منتظر لیکن ہمارے خود کے کیے ہوئے گناہوں کی وجہ سے یہ پردہ ہے ایک عجیب و غریب بات ایک چھوٹی سی مثال کے ساتھ دے دوں مثلا میں نے ایک مکان بنایا مکان بنانے کے بعد اس میں الیکٹریکل سسٹم پورا میں نے کر دیا اس کے بعد بلپ لینے کی باری آئی تو میں گیا ایک بڑا سا بلپ لے کے آیا میں نے کہا کہ بھئی دیکھئے ایسا بلپ دیجئے جو میرے سارے گھر کو روشن کر دیا اس نے کہا یہ بات نہیں ہے آپ کو 100 واٹ کا چاہیے 500 واٹ کا چاہیے 1000 کا چاہیے میں نے کہا 1000 کا دے دو لے کے آکے میں نے فکس کر دیا اس کو ہال میں میں نے یا سٹنگ روم میں میں نے فکس کیا میں اپنے بیڈ روم میں جا کے اخبار پڑھنا چاہتا ہوں کہاں سے پڑھوں گا تو پھر میں واپس گیا دکاندار کے پاس انہوں نے تم نے کیسا بلب دیا روشنی آتی نہیں کہا چلیے میں دیکھتا ہوں میں کہا اچھا خاصا تو بلب ہے کہا نہیں آپ میرے بیڈ روم میں چلیے کہا مولانا بیڈ روم میں روشنی آ سکتی ہے بیچ کی دیوار گرا دیجئے تو ہماری خود کی بنائی ہوئی دیوار ہے امام چاہتے ہیں کہ ہم بہترین بنیں اور پھر امام کو پکاریں
हम अलाजल अलाजल करते रहते हैं। अगर इमाम आ जाए सच में तो हमारा क्या होगा? तवज्जो कीजिएगा, ये दावत फिक्र दे रहा हूं मैं। अपने आप को प्रिपेयर भी तो करना है इमाम के लिए। क्या वाकई हमारे पास प्रिपरेशन है? एक नौजवान ने अमल किया इमाम जमाना से मुलाकात करने के लिए, 40 दिन रात उसने इबादत की और वो मखसूस अमल जो है 40 रातों तक करता रहा। उसके बाद इमाम से मुलाकात हुई, इमाम ने कहा क्यों मिलना चाह रहे थे मेरे से? कहा बस मोहब्बत में आपसे मिलना चाह रहा था, बल्कि मैं तो रोज मिलना चाहता हूं आपसे। इमाम ने कहा कि तुम ऐसे बना लो अपने आप को कि मैं तुमसे मुलाकात करने के लिए आ जाऊं। कहा मौला मैं समझा नहीं, क्या मेरे साथ चलो। इमाम लेके उसको चले, मार्केट से होते हुए एक दुकान के पास रुके। उस दुकानदार ने उसी वक्त दुकान खोली थी, जैसे इमाम को देखा, अच्छा उसे भी पता नहीं कि इमाम जमाना है। इमाम अपने चाहने वालों से मिलते हैं, लेकिन कहते हैं ना कि जब इमाम जाहिर होंगे लोग कहेंगे अरे इनको तो मैं फुला जगह देख चुका था, इनसे मेरी मुलाकात फुला जगह हो गई थी, लेकिन हम पहचानते नहीं इमाम को। दुकानदार ने जैसे देखा क्या भाई आप कहां रह गए थे, 4 दिन से आप आए नहीं, वरना तो आप रोज आते थे। अब ये हैरान हो गया, इमाम रोज इससे मिलने आते थे। इमाम ने इशारा किया खामोश रहना, ये चुप हो गया। कहा बैठो, बैठ गए। इतने में एक बेवा औरत आई, बहुत तवज्जो से सुनिएगा, मैं कुछ पहुंचाना चाहता हूं आपको। एक बेवा औरत हाथ में बूंदे लेके आई थी, बूंदे कहते हैं ना कानों में, कान के बूंदे। लाने के बाद उसने कहा कि मैं ये बेचना चाहती हूं, लेकिन मुझे 3 दरहम की जरूरत है। पूरे मार्केट में मैं चली गई, सब मुझे 2 दरहम का ऑफर कर रहे हैं और मेरी जरूरत है 3 दरहम की, क्या आप मुझे 3 दरहम दे सकते हैं? अच्छा ये शख्स भी बैठा है, इमाम भी बैठे हैं। कहा दिखाइए। अब उसने देखा, उसको परखा, कहा मैं इसके 7 दरहम दूंगा। हैरान हो गई औरत, कहा 7 दरहम? पूरे शहर के जितने भी गोल्डस्मिथ्स हैं सब ने मुझे 2 दरहम का ऑफर किया, आप मुझे 7 क्यों देना चाहते हैं जबकि मेरी जरूरत 3 है? कहा कि नहीं, इसकी कीमत ही 7 दरहम है, मैं तेरे से 7 में खरीदूंगा और 8 में बेचूंगा। यह कह के 7 दरहम दे दिए। अब वो औरत जिसको कहीं भी 3 दरहम नहीं मिल रहे थे, उसके लिए खुशी की इंतहा नहीं थी, मारे खुशी के रोने लगी और हाथों को उठा के कहा परवरदिगार इस बंदे को सलामत रख। उसके बाद वहां से निकल गई। इमाम ने कहा ऐसे बन जाओ तो हम मिलने आ जाया करें। नीयत खालिस होना चाहिए, नीयत इंसान की अच्छी होना चाहिए। इमाम चाहते कि हमारी नीयतें अच्छी हों, वहीं जाके इंसान पहचानने में आता है। अगर नीयत अच्छी है तो इमाम कहते मैं खुद मुलाकात के लिए आ जाऊंगा, तुम्हें अमल करने की जरूरत नहीं है। तो हम अपने आप को इमाम के गुलाम कहते हैं। इमाम के गुलाम को कैसा होना चाहिए? मैं देखिए आपको एक और वाकया सुना दूं ताकि मैसेज और वाज़े हो जाए। एक ताजिर था, गर्मियों का मौसम है, आया मदीना पहुंचा। अभी मदीना थोड़ा सा फासला है, डेजर्ट में से आ रहा था, सहरा में से आ रहा था। उसने देखा कि नौजवान मुसल्ला लेके सहरा की तरफ जा रहा है। ताजिर को हैरत हुई, इतनी धूप में ये क्या करने जा रहा है? अब वो आगे बढ़ा, आगे बढ़ने के बाद मुसल्ला गर्म रेती पे बिछाया और वहां पे नमाज पढ़ने लगा। ये हैरान हो गया, इतनी गर्म रेती पे नमाज क्यों पढ़ रहा है? खैर मैं जाके देखता हूं कि क्या दुआ करता है। उस नौजवान ने 2 रकात नमाज हाजत पढ़ी, हाथों को उठा के कहा परवरदिगार बहुत गर्मी हो रही है, मैं चाहता हूं कि बारिश हो जाए। अजीब सी बात लगी। जैसे उसने कहा काले बादल आने लगे। हैरान हो गया ताजिर, हैरान हो गया, अरे इसकी दुआ में इतना असर। फिर उसने कहा अभी मत बरसना जब तक कि मैं घर ना पहुंच जाऊं। उसने कहा यह भी मैं देख लेता हूं, इसकी यह दुआ भी पूरी होती है। अब वो आगे आगे, ताजिर पीछे पीछे, एक घर में चला गया। जैसे वो घर में दाखिल हुआ बारिश शुरू हो गई। अब इसने आसपास के लोगों से पूछा ये जो अभी ये घर में दाखिल हुआ ये कोई वली खुदा है? कहा नहीं, ये तो गुलाम है। किसका गुलाम है? कि सैयद सज्जाद का गुलाम। कहा गुलाम? उसमें ये असर, उसने दुआ मांगी बारिश आ गई, उसने मना किया बरसने बरसा नहीं पानी। कहा कि हां, गुलाम किसका है भाई? इमाम का गुलाम।
दुनिया कहे कि ये इमाम का गुलाम, हम कहते भी नहीं। देखिए इमाम जमाना को दावा करने वाले पसंद नहीं, ये काम करने वाले पसंद। आप एनालाइज कीजिए कि आपका कंट्रीब्यूशन क्या है इस्लाम के लिए, आपने आज तक इस्लाम के लिए क्या किया। अपने लिए आपने घर बनाया, अपने लिए आपने बच्चे पैदा किए, अपने लिए आपने बच्चों को पढ़ा भी दिया, लेकिन इस्लाम के लिए क्या किया। इमाम चाहते हैं कि दावा नहीं, काम करके दिखाओ, काम करके दिखाओ। अब बहरहाल ये हुआ, इसने कहा कि ये गुलाम बेचेंगे, कहा ये इमाम है, वक्त के इमाम है, ऐसे ही फ्री में दे देंगे, अता कर देंगे तुझको, लेकिन तुझे क्यों चाहिए ये, यही गुलाम क्यों चाहिए। कहा देखो मैं ताजिर हूं, आई एम ए बिजनेस मैन, और मैं ये चाहता हूं कि ये आए मेरे घर और बस ये दुआ करते रहे, पैसे आते रहेंगे, ये दुआ करते जाएगा पैसे आते रहेंगे, और उसका कोई काम नहीं, उसको सिर्फ दुआ पे लगाऊंगा मैं। सुनने वालों ने कहा जाओ इमाम से बात करो। गया जाके एक मर्तबा, अभी दक्कुल बाप करना चाह, अंदर से आवाज आए, आए फुला बिन फुला बिन फुला, दरवाजा खुला, अंदर आ जा। हैरान हो गया कि मुझे देख भी रहे इमाम, मेरे बाप को भी जानते हैं, मेरे दादा को भी जानते हैं, परदादा को भी जानते हैं। एक मर्तबा अंदर दाखिल हुआ, मौला मैं एक हाजत से आया हूं, क्या मैं जानता हूं, ऐसे मेरे पास 18 गुलाम है, एक काफी है या दो चार और चाहिए। क्या बस वही काफी है। क्या ठीक है, मैंने उसको तुझे बख्शा। अब वो गुलाम को जैसे पता चला कि इमाम ने इसको दे दिया, यानी ऐसे लगा जैसे उसके ऊपर मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा, रोते रोते गश खा गया। कहा क्यों इतना रो रहा है। कहा मौला मैं आपके बिना रह नहीं पाऊंगा, आपके बिना नहीं रह पाऊंगा, मर जाऊंगा मौला, आप मुझे कहां भेज रहे। अरे बहुत बड़ा ताजिर है, पैसे वाला है। कहा मौला मुझे वो पैसा नहीं चाहिए जो आपसे दूर हो गया है, मौला मैं नहीं जाना चाहता। इमाम ने कहा अब तो मैंने जबान दे दी, तुम्हें जाना है। ताजिर आके उसके कंधे पे हाथ रखा, शहजादों जैसी जिंदगी गुजारोगे, गुलामों जैसी नहीं, तुम्हारे लिए कनीजें होंगी, तुम्हारे लिए गुलाम होंगे, तुम्हारा काम बस दुआ करना है। उसने कहा कि कैसा इंसान है तू, मेरे मौला से मुझे दूर ले जाना चाहता है, और याद रख ले मैं मर जाऊंगा अगर तूने मुझे मेरे मौला से जुदा किया। देखिए ऐसी होती है मोहब्बत, इमाम से मोहब्बत हो तो ऐसे होना चाहिए कि मेरे मौला से तू जुदा कर देगा तो मैं मर जाऊंगा, मैं जिंदा नहीं रहूंगा। ये उठाया, चलो चलते हैं। अब वो रोते रोते गश खा गया, होश में लाया, फिर चार कदम चला, फिर गश खा गया, फिर होश में लाया, फिर चार कदम चला। अब इसको यकीन हो गया ऐसे ले जाऊंगा तो वाकई ये मर जाएगा, और इसका जो खून की जिम्मेदारी मेरे सर पे आ जाएगी। घबरा गया ताजिर, कहा अच्छा भैया जाओ मैंने तुम्हें आजाद किया। जैसे कहा आजाद किया तो अब जिसको ताकत नहीं थी चलने की, ऐसे दौड़ा वो जैसे कोई उसको पकड़ ना ले, दौड़ता हुआ जैसे इमाम के दरवाजे पे पहुंचा, इमाम ने दरवाजा खोला, वो कदमों पे गिरा तो इमाम ने सीने से लगा लिया। मुझे पता था कि तू मुझसे जुदा होकर रह नहीं पाएगा। जाने मोहतरम ऐसी होती है गुलामी, ईमान लाना और चीज है, ईमान पे बाकी रहना वो है कमाल। अपने आप को हम मोमिन कहें ये कमाल नहीं है, मोमिन साबित करना कमाल। इंसान वो उस यानी वो कमाल नहीं है कि चार आदमी में बैठ गए, हम तस्बीह हाथ में पकड़ लिए, कुरान हाथ में पकड़ लिए, नहीं, तन्हाई में जो अच्छा है वो अच्छा है। लोगों के सामने तो सभी अच्छे बन के रहते हैं, तन्हाई में जो अच्छा है। इमाम चाहते हैं कि हमारी तन्हाई भी वैसी हो जैसे लोगों के सामने है। तो जाने मोहतरम इस्तकामत, इस्लाम में इस्तकामत बहुत जरूरी है। अभी पूरा कलमा नहीं आया था, कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, इतना ही आया था, लेकिन ईमान देखना है। क्यों मैं ये चीजें पेश कर रहा हूं, इसलिए कि हम अपने आप को एनालाइज करें। देखिए मजलिस हुसैन कोई ट्रेडिशन गैदरिंग नहीं है, कोई फॉर्मल गेट टुगेदर नहीं है, कैरेक्टर बिल्डिंग का एक जरिया है। मजलिस से पहले जैसे थे, मजलिस के बाद भी वैसे हैं, तो हमने मजलिस के साथ इंसाफ नहीं किया। हमारे में चेंज आना चाहिए। बचपन से कितनी मजलिसें हमने सुनी होगी। अगर मसलन मेरी उम्र 60 साल की है, मैं 10 माइनस कर लूं, 50 साल मैं मजलिसें सुनता रहा, 50 साल में कितनी मजलिसें सुनी होगी मैंने, फिर भी अगर मेरे में चेंज नहीं आ रहा है तो इसका मतलब बस आदतन आके हम बैठते हैं, चले जाते हैं, मजलिस हो गई हो गई। मजलिस से हमने लिया क्या, मजलिस से हमें फायदा क्या पहुंचा है,
मजलिस चेंज लाने का नाम है। तो अज़ान मोहतरम, जब आना तो उस नीयत से आना कि मुझे कुछ लेके उठना है। अगर हम लिए नहीं तो हमने मजलिस के साथ इंसाफ नहीं किया। अगर मैंने दिया नहीं, सिर्फ टाइम पास करके चला गया, तो मैंने आपके साथ इंसाफ नहीं किया। मुझे भी जवाबदेह होना है, आपको भी जवाबदेह होना है। यह मजलिस एक ब्लेसिंग का नाम है, यह हर एक के नसीब में नहीं होती। कभी कभी लोग कहते हैं, मुझे सॉरी मैं मजलिस में आ नहीं सका। मैं कह देता हूं हंसते हुए, हर किसी के नसीब में नहीं होता मजलिस में आना। जिसको सैयदा लिख दे वो आया करता है। एक सलवात बड़े बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। बस मैं बहुत तेजी के साथ अपने मैटर को समेटने की कोशिश कर रहा हूं। मैं बताना चाह रहा हूं ईमान किसे कहते हैं, ईमान पे इस्तकामत किसे कहते हैं। मदीने में एक लोहार हुआ करता था, सॉरी मक्का में लोहार हुआ करता था। जैसे कलमे की बात उसने सुनी, वो ईमान ला लिया, मुसलमान हो गया। कलमा इतना ही था, कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लहु। उसने ला इलाहा इल्लल्लाह कह दिया, रसूलुल्लाह ने वादा किया तू फलाह पा जाएगा। जब अबू जहल और अबू सुफियान को पता चला तो लोगों को लेके आए, कहा ला इलाहा इल्लल्लाह कहना छोड़ दे। कहा नहीं छोड़ता। कहा मारेंगे, मार लेना। इतना मारा गया कि बेहोश हो गया। अब क्या कहता है, ला इलाहा इल्लल्लाह। और मारा गया, फिर बेहोश हुआ। अब क्या कहता है, ला इलाहा इल्लल्लाह। जो भट्टी जलती है ना, उसके ऊपर उसे औंधा लिटाया गया। अब क्या कहता है, उसने आखिरी मरतबा कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, दुनिया से चला गया। रसूलुल्लाह को जब पता चला, रसूलुल्लाह ने कहा मैं उसके ईमान को सलाम करता हूं। इसे कहते इस्तकामत। थोड़ी सी इधर उधर बात हो गई, जरा सी परेशानी आ गई तो हम ऑल फॉल कह देते हैं, अल्लाह ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। यानी खुदा की अदालत पे इतराज। और देखिए, और थोड़ा सा मैं आपको आगे लेके चलूं, ऐसी काफी मिसालें मिलेंगी। रसूलुल्लाह के दौर में मुसलमान बनने के बाद मुसलमान बाकी रहना बहुत बड़ा, यानी बहुत बड़ी जंग लड़ना पड़ता था इंसान। एक गुलाम था माविया का, अमीर शाम का। उठते या अली, बैठते या अली, खाते या अली, पीते या अली। माविया को बड़ा बुरा लगा, गुलाम मेरा या अली का है? क्या ये जिस्म आपका गुलाम, मेरी रूह अली की गुलाम? अच्छा, जिस्म मेरा गुलाम है ना, ठीक है, मैं इसको काटता हूं। एक एक इंच करके उंगलियां काटी गई, हर इंच के ऊपर कहता था ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। उसके बाद हाथों को यहां से जुदा किया गया, फिर यहां से काटा गया, फिर यहां से काटा गया। अब क्या कहता है, कि या अली। फिर पैरों को काटा गया, या अली। आखिर में जब यानी इतना खून बह गया कि अब उसे यकीन हो गया कि अब यह मर जाएगा, कहा तेरी कोई ख्वाहिश है? कहा एक ख्वाहिश है। कहा क्या है? अली का घर किस तरफ है, मैं उधर की तरफ रुख करना चाहता हूं। कहा इस तरफ है। रुख करके कहा मौला मेरा आखिरी सलाम। इसे कहते अली का चाहने वाला। अपने आप को मौलाई कह लेना आसान है, नजफी कर लेना आसान है, करबलाई कहना, साबित करना है। जो कहते हैं अल्लाह उन्हें तौफीक दे, इंशाल्लाह वो साबित भी करे। तो अज़ान मोहतरम ये चीज है, अपने आप को कहना हम इमाम के चाहने वाले हैं। ऐसे बनो कि इमाम हमें चाहे। हम इमाम को चाहे और बात है, इमाम हमको चाहे। जनाबे अम्मार यासिर गुलाम थे बेचारे, मुसलमान हो गए, कलमा पढ़ लिया। मां बाप दोनों को मार्केट प्लेस में लाया गया, कलमा पढ़ना छोड़ो वरना इनको मार डालेंगे। बाप ने कहा बेटा हमारी फिक्र मत करना। मां ने कहा बेटा मैंने तुझे दूध पिलाया है, ईमान पे बाकी रहना, चाहे मैं मर जाऊं। जनाबे सुमैया इस्लाम की पहली शहीदा। कहा अच्छा, ऐसे नहीं मानोगे? ऐसा भाला मारा गया कि आर पार हो गया फसलियों के। जनाबे अम्मार की वालिदा वही इंतकाल फरमा गई। मरते मरते कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। अब क्या कहते हो? कि बेशक मैं ला इलाहा इल्लल्लाह कहता हूं। अच्छा, अब तुम्हारे बाप को देखो हम कैसे शहीद करते। दोनों पैरों को दोनों ऊंटों के कमर से बांधा गया, मुखालिफ सिमतों में दौड़ाया गया। जनाबे अम्मार के वालिद यासिर दो टुकड़े में बट गए। अब क्या कहते हो? ला इलाहा इल्लल्लाह। तो जब पता चला रसूलुल्लाह को, तो फौरन रसूलुल्लाह पहुंचे, कहे इसको बेचते हो, ये तुम्हारा गुलाम है, हम खरीदने तैयार हैं।
तो जिस गुलाम की कीमत मसलन मिसाल के तौर पे अगर 50 दरहम की थी उस जमाने में, क्या 500 दरहम लगेंगे? क्या कोई बात नहीं, लो अंबार को हमारे हवाले करो। इसे कहते हैं ईमान, मुस्तहकम रहना उसके पर, ऐसे बाकी रहना, डट के रह जाना। मौलाए कायनात ने क्या कहा था, मेरा चाहने वाला वो है कि अगर उसको आग में जलाया जाए फिर उसके बाद उसकी राख को हवा में बिखेर दिया जाए और कहो कि अली से दूर हो जाए तो वो हमसे दूर नहीं हो सकता। इसे कहते ईमान। जनाब कैस, इमाम हुसैन ने खत दिया था मुस्लिम तक, पहुंचा दो। क्या ठीक है मौला, पहुंचा दूंगा, खबरदार कोई इसको देखने ना पाए। कहा फिक्र मत करो मौला, जब तक मेरी जान है ये खत को कोई छू भी नहीं सकता। उधर पता चल गया दुश्मनों को कि कैस के पास लेटर है, वो ताक में रहे। जैसे कैस कूफा पहुंच रहे थे घेर लिया गया, कैस भागने लगे, भागते भागते वो लेटर का मैटर पढ़ लिया और उसको खा लिया और निकल गए। कहा लेटर का है वो तो मैंने निकल गया, क्या उसमें लिखा क्या है, वो मेरे जहन में है। क्या बताओ हमें। क्या नहीं, मैं मेरे मौला से गद्दारी नहीं करूंगा। मारा गया। कहा मार लो, जान निकाल लोगे ना, निकाल दो, लेकिन मैं अपने वादे से नहीं फिर सकता। उल्टा लटका के हंटर से मारा गया। कैस ने कहा नहीं, मैं बता नहीं सकता। क्या बताओ वरना तुम्हें और सख्त सजा देंगे। गरम गरम तेल कढ़ाई में सर के बल उसमें उतारा गया, आंखें पिघल के चर्बी की तरह बाहर आ गई, दुनिया से कैस चले गए, लेकिन इमाम से गद्दारी नहीं की। इसे कहते ईमान। ईमान इतना आसान नहीं है, अपने आप को मोमिन कहना और बात है। फॉर ग्रांटेड ना ले लीजिए कि हम तो मौला के चाहने वाले, हमें कुछ नहीं होगा। उसी का इम्तिहान है, जो मौला का चाहने वाला होता है उसी का इम्तिहान होता है। जनाब शीरी इमाम हुसैन की वो चाहने वाली, देखिए जितने भी गुलामों को देखिए, जितने कनीजों को, कोई इमाम को छोड़ के जाना नहीं चाहता। वही चीज करबला में भी आप देखोगे, जब इमाम कह रहे चले जाओ, कहा नहीं मौला नहीं जा सकते हो, हमारी हमें कहा देखो तुमको ये लोग कत्ल कर देंगे। मौला कितने बार कत्ल करेंगे? एक बार कत्ल करेंगे मौला। 70 बार भी अगर कोई कत्ल करके कहे कि छोड़ के चले जाओ हुसैन को, हम नहीं छोड़ के जा सकते। जनाब शीरी की तरफ इमाम हुसैन ने देखा तो मादर अकबर ने कहा मैंने आपको बख्शा, इमाम ने कहा मैंने इसको आजाद किया। अब शीरी रोने लगी, मौला मुझे आजाद मत कीजिए, मौला मैं मर जाऊंगी आपके बिना, मर जाऊंगी मौला। कहा शीरी मैंने तेरे लिए कुछ और सोचा है। क्या सोचा है मेरे मौला? का बहुत अमीर आदमी, बहुत दौलतमंद आदमी, उससे मैं तेरी शादी करने वाला हूं, कूफे का है, उसके पास कसर है रहने के लिए, घर नहीं, कसर। कसरे शीरी आपने मरसियों में सुना भी होगा, कसरे शीरी कूफे से बहुत बाहर जो है ना कसर था, उसमें जनाब शीरी रहती थी। शीरी ने कहा अगर आपने तय कर दिया है मौला, चली तो जाऊंगी लेकिन कैसे जिंदा रहूं? क्या तुम्हें जिंदा रहना पड़ेगा शीरी, तुम्हें जिंदा रहना होगा। का उसके लिए एक ही चीज है कि मुझे उम्मीद है कि आप आएंगे, तो उस उम्मीद पे जिंदा रह पाऊंगे। कहा मैं जरूर आऊंगा शीरी। कहा मौला वादा करते हैं? कहा हां बिल्कुल वादा करता हूं, मैं तुम्हारे घर आऊंगा, तुम जाओ। कहा नहीं मौला आप तन्हा नहीं आओगे। कहा फिर जैनब को भी साथ में लाओगे मौला? कहा जाओ, हुसैन ने वादा किया, जैनब भी साथ में, मौला उम्मे कुलसुम को भी साथ में लाना। कहा ठीक है मैंने वादा किया, उम्मे कुलसुम भी आएगी। अब शीरी कहती है मौला अब्बास को भी साथ में लाइएगा। कहा ठीक है अब्बास भी आएंगे, मौला अली अकबर को भी लाइएगा। हुसैन ने कहा शीरी अल मुख्तसर ये कि हुसैन पूरे कुनबे को लेके आएगा, लेकिन शीरी कहीं ऐसा तो ना हो कि तू हमें पहचाने नहीं। शीरी रोने लगी, मौला ये कैसे मुमकिन है, अरे जिसके दरवाजे पे झाड़ू दिया है मैंने, जिसकी मैंने खिदमत की है, कैसे उसको नहीं पहचानूंगी मौला? वो दिन अल्लाह मुझे ना दिखाए, मौत दे दे। कहा शीरी हम सब आएंगे लेकिन याद रखना हमें शीरी। अब शीरी रोज इंतजार, हर नमाज में इंतजार, मेरे इमाम को भेज दे परवरदिगार, मेरे इमाम को। हम कौन कौन सी नमाज में ऐसा रो के दुआ मांगते हैं, मौला परवरदिगार हमारे इमाम जमाना को भेज दे। शीरी बता के गई है कि इंतजार इमाम कैसा होना चाहिए, रो रो के शीरी रोज दुआ करती। एक दिन शीरी को पता चला कि मुस्लिम आ चुके हैं, शीरी खुश हो गई। शीरी ने कहा आप पूरे गुलामों को बुलाया, कनीजों को बुलाया, पूरे महल को जो है ना चमका दो, इसको धो, इसको रंग रोगन से चमका दो, इसलिए कि मेरा हुसैन भी आने वाला है।
अब महल सजाया जाने लगा, कनीजें जुट गई, गुलाम जुट गए। अब शीरी को पता भी नहीं चला कब मुस्लिम शहीद हो गए, सीरी को पता भी नहीं चला कब करबला का वाकया पेश आ गया, सीरी को पता भी नहीं चला कब हुसैन शहीद हो गए, सीरी को पता भी नहीं चला कब ये अहले हरम करबला से निकल के कूफे की तरफ आ चुके। कूफा मौला ने एक बात कही थी, शीरी अगर कोई ऐसा काफिला आके एक रात रहने के लिए कहे, पनाह मांगे तो दे देना, दे देना उनको पनाह दे देना। तो शीरी ने सोचा कि अब कोई काफिला आएगा, आके कहेगा हुसैन का काफिला आ गया। शीरी इंतजार में है, आधी रात में शीरी ने देखा कि दरवाजे पे दस्तक हुई। कहा गुलामों से कहा जाके देखो, बाहर जो है ना बर्फ पड़ रही थी, ओस पड़ रही थी, इतनी ठंड थी जिसकी इंतहा नहीं। यजीद का लश्कर खड़ा हुआ था। कहा शीरी तुम्हारा इतना बड़ा महल है, बहुत सारे कमरे है, एक रात की मोहलत दे दो वरना हम मर जाएंगे। शीरी को याद आया हुसैन ने कहा था कोई आके पनाह मांगे तो दे देना। क्या ठीक है, दरवाजे खोल दिया जाए। पूरे सिपाही अंदर आने लगे, शीरी ने कमरे खोल दिए, एक एक कमरे में सिपाही जाके बैठने लगे। शीरी अपने कमरे में ऊपर आ गई, लेकिन आज शीरी बड़ी बेचैन थी, शीरी बड़ी बेचैन थी। हाय मुझे क्या हो गया, क्यों ये दिल धड़क रहा है, क्यों ये आंसू रवा है मेरे, क्या हो गया है, कोई जबकि यजीद का काफिला आया है, यजीद के सिपाही है, मैं क्यों इतनी बेचैन हो रही हूं। एक मर्तबा खिड़की खोल के सहन में अजब मंजर देखा, शीरी तड़प गई कि वहां पे कुछ सर नैजों पे रखे हुए, कुछ बीबियां ओस में बैठी हुई है, ठंड इतनी पड़ रही है कि बच्चे कपकपा रहे। शीरी ने कनीजों को बुलाया, इनको क्यों कमरे नहीं दिए। कहा शीरी क्या करें, ये तो सुना है कि बागी है और इनको गिरफ्तार किया हुआ है, ये कैदी है। कहा कैदी क्या इंसान नहीं होते, जाओ पहले इनको भी कमरे दे दो। उनको भी कमरे दे दिए गए, फिर भी शीरी बेचैन है। एक मरतबा शीरी ने सोचा जरा मैं नीचे उतर के देखती हूं। अब आके जो मासूम बच्चों को देखा, इतने नूरानी चेहरे, ये किसके बच्चे हैं। अब देखा कि उनके चेहरों पे तमाचों के निशान मौजूद है। शीरी तड़प गई, एक एक बच्चे को गौर से देखती, लगता है तुम बड़े दिनों से भूखे हो। एक मरतबा कनीजों से कहा गरम गरम खाना लाया जाए, खाना ला के रख दिया गया, पानी रखा गया, शरबत रखा गया, लेकिन बच्चे आगे नहीं बढ़ते। इतने में कहा क्यों नहीं खाते, कुछ खा लो। उतने में एक 4 साल की बच्ची आगे बड़ी, हाथ को जोड़ के कहती है तू बड़ी अच्छी औरत है, हमें बाबा के बाद तमाचे तो मारे गए थे, गोशवारे छीने गए थे, कोई ऐसा खाना ला के नहीं दिया। कहा खा लो। कहा एक बात पूछना चाहती हूँ। शीरी कहा हाँ बोलो। क्या एक काम कर सकती हो, हम खाना बाद में खाएंगे, लेकिन वो जो सर रखे हुए शीरी क्या वो सर हमें मिल सकते हैं, हम खुल के रो ना सके। शीरी हम खुल के रो ना सके, हम रोना चाहती है। एक मर्तबा कहा ठीक है, सिपाहियों से कहो कि सर दे दे। अब वो मजबूर थे, सर आ गए। अब जैसे सर आ गए, शीरी वहां से उठ के बाहर जाने लगी। इतने में किसी बीबी ने कहा हाय हुसैन। शीरी तड़प गई, हे बीबी ये नाम लेके ना रोना, ये तो मेरे मौला का नाम है। अल्लाह मेरे मौला को सलामत रखे, मेरे मौला को हर बला से बचाए। अब सारी बीबियां खामोश हो गई। शीरी दो कदम चली थी, किसी बीबी ने कहा हाय अब्बा। माशाल्लाह बहुत अच्छे ढंग से आप सुन रहे हैं। अल्लाह आपको किसी गम में न रुलाए, लेकिन खुल के रोइएगा, बिलक बिलक के नहीं। कोई आपके रोने पे तमाचे नहीं मारता, कोई आपके रोने पे ताजियाने नहीं मारता, लेकिन हाय सकीना कहती थी बाबा कोई तमाचा मारता। मौला सलामत रखे। बहुत बहुत प्यारे ढंग से आप सुन रहे हैं, आपकी आवाजें बुलंद है। हाँ मुझे यकीन है सैयदा मुतमईन होगी, मेरे हुसैन के रोने वाले आ गए। अजीजो ये आखिरी अय्याम आ चुके, हम ना रोएंगे तो कौन रोए। अब शीरी ने मना किया, देखो ये नाम लेके ना रोना। फिर शीरी आगे बढ़ी, इतने में किसी ने कहा हाय अली अकबर। शीरी फिर वापस आ गई, कहने लगे मैंने मना किया था ना खानवादा अहले बैत के नाम ना लेना। इतने में एक बीबी ने कहा फिर किसका नाम लेके रो। शीरी चौंक के कहती बीबी तू कौन है, तेरी आवाज सुनी हुई लगती है। शीरी एक मरतबा जैनब से रहा ना गया, जैनब ने हुसैन के सर की तरफ देखा, भैया आपने सही कहा था, शीरी ने पहचाना नहीं। एक मरतबा शीरी करीब में, बीबी आप कौन, मैं जैनब।
श्री मुंह पीटने लगी, ए बीबी ये क्या हो गया, एक मर्तबा का तुझे नहीं पता, करबला में हुसैन को शहीद कर दिया गया। इतने में श्री धीरे से इमाम हुसैन के सर के पास आई, इमाम हुसैन के लब हिले, श्री मैंने वादा पूरा किया। श्री ने हाथ जोड़ दिए, कहा मौला मुझे नहीं पता था आप ऐसे वादा पूरा करोगे, मुझे क्या पता था आप नहीं आओगे, आपका सर आएगा। ए मौला मुझे क्या पता था अब्बास नहीं आएंगे, अब्बास का सर आएगा। हाँ जाने मोहतरम, आज वो तारीख है कि जैनब मजार रसूल पे आ गई, आके कहती है नाना बड़ा लंबा सफर करके आई हूं। नाना जब भी कोई सफर पे जाता है तोहफे लाता है, ए नाना हुसैन को ना ला सकी, हुसैन का कुर्ता लाई हूँ, ए नाना सकीना को ना ला सकी, सकीना के गोशवारे लाई हूँ। एक मर्तबा जैनब ने कहा सज्जाद जरा मर्दों को बाहर भेज दो, एक अजीम तोहफा पेश करना है। सारे मर्द बाहर निकल गए, एक मर्तबा जैनब ने अपनी रिदा गिराई, ए नाना ताजियानों के निशान। परवरदिगार इस कलील अज़ादारी को कबूलियत का दर्जा अता फरमा, इन आंसुओं के सदक़े में हमारे गुनाह ने कबीरा और सगीरा को माफ़ फरमा दे। परवरदिगार बेहक जहरा बिया बालवा बनुआ, हमारे बच्चों को नेक और सालेह बना। परवरदिगार ये पैंडमिक दौर चल रहा है, सब परेशान हाल हैं परवरदिगार, किसी की रोज़ी के दरवाज़े बंद हो गए, किसी की नौकरियां चलेगी, किसी का बिजनेस रुक गया, परवरदिगार सबके रोज़ी रोटी के दरवाज़ों को खोल दे। जो बीमार है मेरे महबूद उनकी बीमारी को दूर कीजिए। देखिए इससे बेहतर वक्त नहीं है, आपकी आँखों में आंसू है, हर आदमी के दिल में कोई ना कोई दुआ होती है, कोई ना कोई तमन्ना होती है, और जो फर्श अज़ा पे दुआ मांगी जाती है उसमें जहरा आमीन कहती है। अपने हाथों को बुलंद कीजिए इस तरह से और बुलंद आवाज में पांच मरतबा आए करीमा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अम्मा युजीबुल मुज़्ज़रा इज़ा दआहु यक्ष। हाथों को बुलंद करे और बाज बुलंद, जी बोल मुस्तराजादू अम्मा जी बोल मुस्तराजादू यक्षपुसु अम्मा जी बोल मुस्तराजादू यक्षपुसु अम्मा जी बोल मुस्तराजा। अल्लाहुम्मा अशफ़ कुल्ला मरीज, अल्लाहुम्मा अशफ़ कुल्ला मरीज, अल्लाहुम्मा अशफ़ कुल्ला मरीज, मातम हुसैन।